नए लोग चैनल को अभी सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाकर ऑल वाला नोटिफिकेशन चुने ताकि उनसे हमारे वीडियोस मिस ना हो। फ्लू से निपटने के लिए ऐसे 5 कुदरती इलाज जो चंद घंटों में सुधार देंगे आपकी तबीयत। स्वागत है आपका आस्तिक हेल्थ केयर में। मौसम में जरा सा बदलाव ज्यादातर लोगों को सर्दी या फ्लू का शिकार बना देता है। टेम्परेचर में रोज हो रहे बदलाव के कारण किसी भी व्यक्ति को गले में खराश, छाती में जलन, बुखार, नाक बहना और सिर दर्द हो सकता है, जिसे संभालना कभी कभार काफी मुश्किल भी हो सकता है। सर्दी या फ्लू की समस्या आपके पूरे हफ्ते के कार्यक्रम को डिस्टर्ब कर सकती है और आप जो भी करना चाहते हैं वो भी नहीं कर पाते, क्योंकि शरीर थका थका रहता है और आपका पूरा दिन बिस्तर पर ही गुजर जाता है। अधिकांश लोग फ्लू के लक्षणों से राहत पाने के लिए एंटीवायरल दवाओं पर निर्भर रहते हैं, लेकिन इसके साथ आप कुछ सुरक्षित और असरदार कुदरती इलाज भी आजमा सकते हैं जो फ्लू के लक्षणों को कम कर सकते हैं। नंबर 1, नमक वाला पानी। नमक के पानी से कुल्ला करने से गले को राहत मिलती है और छाती में जमा बलगम यानी कि कफ को साफ करने में भी मदद मिल सकती है। नमक के पानी का मिक्सचर एक ऑस्मोसिव प्रभाव बनाता है जो आपके गले से तरल पदार्थ खींचता है। यह बलगम को तोड़ता है, सीने में जलन को दूर करता है और गले को साफ करने का काम करता है। 1 गिलास पानी में आधा चम्मच नमक डालें और तेजी से रिकवरी के लिए दिन में कम से कम 3 बार गरारे करें। नंबर 2, एसेंशियल ऑयल। अगर आप फ्लू से पीड़ित हैं तो एसेंशियल ऑयल आपके लिए बेहद प्रभावी हो सकते हैं। ये ऑयल हमारे शरीर के भीतर तेजी से बढ़ रही वायरस की दर को रोककर या फिर कम करके फ्लू से लड़ते हैं। फ्लू से पीड़ित होने पर दालचीनी, पुदीना, नींबू, नीलगिरी और अजवाइन के तेल को सबसे अच्छा माना जाता है। एसेंशियल ऑयल को निगलना नहीं है, आप इन्हें अपने खाने बनाने वाले तेल में प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन कुछ बूंदें या फिर अपने गले पर इन तेलों से मालिश करें। इसके अलावा आप एक डिफ्यूजर की मदद से इन जरूरी तेलों को हवा में भी फैला सकते हैं। नंबर 3, जिंक का सेवन बढ़ाएं। फ्लू का शिकार होने पर जिंक से भरपूर खाद्य पदार्थों के सेवन से भी आपको इसके लक्षणों को कम करने में मदद मिलती है। यह पोषक तत्व हमारे शरीर में ज्यादा से ज्यादा व्हाइट ब्लड सेल्स को बनाने में मदद करता है जो बाहरी कीटाणुओं और वायरस से लड़ते हैं और हमारी बॉडी की इम्यूनिटी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आप या तो जिंक को सप्लीमेंट के रूप में ले सकते हैं या राहत पाने के लिए इस पोषक तत्व से भरपूर भोजन खा सकते हैं। शेलफिश, दाल, छोले, बीन्स, बीज और अंडे ये कुछ ऐसे खाद्य पदार्थ हैं जो जिंक से भरे होते हैं। नंबर 4, शहद। शहद में एंटीबायोटिक गुण होते हैं जो कुछ बैक्टीरिया और वायरस से लड़ने में मदद कर सकते हैं। कई स्टडीज से पता चला है कि शहद फ्लू के इलाज के लिए एक असरकारक उपाय है। आप 1 गिलास गुनगुने पानी में 2 चम्मच शहद डाल सकते हैं। इसे अच्छी तरह से हिलाएं और इसे पी लें। इसे पीने से गले में खराश या खांसी से राहत मिलती है। नंबर 5, लहसुन। लहसुन एक सुपर फूड है जो सदियों से अलग अलग स्वास्थ्य की समस्याओं के इलाज के लिए उपयोग किया जाता है। इसमें एलिसिन होता है जिसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं और यह वायरस और बैक्टीरिया को मारने में मदद करता है। स्टडीज के अनुसार लहसुन न केवल किसी को बीमार पड़ने से रोकता है बल्कि लक्षणों की गंभीरता को भी कम करता है। स्वास्थ्य के लाभ के लिए अपने भोजन में लहसुन को शामिल करें। दोस्तों, फ्लू से राहत पाने के कुछ दूसरे कारगर उपाय हैं। ज्यादा से ज्यादा पानी और दूसरे तरल पदार्थ पिएं। ज्यादा मसालेदार और ऑयली खाना ना खाएं। हेल्दी स्टीम लें और हर्बल चाय पिएं। यदि आपके पास भी ऐसा ही कोई कुदरती उपचार है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। हम हेल्थ से जुड़े नए वीडियो के साथ जल्दी ही हाजिर होंगे। तब तक के लिए चुस्त रहें, दुरुस्त रहें, मस्त रहें। धन्यवाद।